क्या आपके बच्चों को स्किन ड्राइनेस या खुशक सर्दी की वजह से नज़ला, जुकाम और सूखी खांसी जैसी बीमारियां हैं? पाकिस्तान में बारिश न होने की वजह से जब हम एसी या हीटर का इस्तेमाल करते हैं तो इस वजह से हवा में नमी कम हो जाती है। इन तमाम मसाइल का हल सिर्फ एयर ह्यूमिडिफायर ही है। ये खूबसूरत नजर आता है, हवा में एयर मॉइस्चर को मेंटेन रखता है और आप इसमें अपनी मर्जी की खुशबू भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Shopping.pk पर हर तरह का एयर ह्यूमिडिफायर सबसे सस्ती कीमत में अवेलेबल है। ऑफिस के लिए लार्ज साइज, बच्चों के लिए कलरफुल लाइट्स के साथ, कार या ट्रैवलिंग के लिए USB पोर्टेबल ह्यूमिडिफायर भी अवेलेबल है। अभी नीचे दिए गए बटन पर क्लिक करें और अपनी पसंद का ह्यूमिडिफायर हासिल करें।